नमस्कार दोस्तों, सक्सेस ड्राइव यूट्यूब चैनल पर आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि सोते समय अगर आपको बार बार खांसी आए तो हमें क्या करना चाहिए। खांसी एक ऐसी समस्या है, अगर हो जाए तो रातों की नींद हराम हो जाती है, क्योंकि खांसी से नींद नहीं आ पाती है। आपको बता दें कि बदलता मौसम, खराब वातावरण या फिर हवा में नमी की वजह से गला खराब, सर्दी, जुखाम, खांसी की परेशानी हो जाती है। कई बार तो सारा दिन खांसी ठीक तो रहती है, लेकिन रात को बिस्तर पर जाते ही खांसी बढ़ जाती है। इससे नींद तो खराब होती ही है तथा पसलियों में दर्द होना भी शुरू हो जाता है। आप भी इस रात को होने वाली खांसी से परेशान हैं, तो चलिए हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे घरेलू टिप्स जिन्हें आजमाकर आप खांसी से राहत पा सकते हैं। रात को ना करें दही का सेवन। रात के समय दही खाने से परहेज करना चाहिए। रात को इसे पचाने में बड़ी परेशानी होती है और इससे खांसी भी बढ़ जाती है। हमें ठंड के मौसम में ज़्यादा से ज़्यादा गुनगुना पानी पीना चाहिए बजाय ठंडे पानी के। इससे गले को राहत मिलती है और रात को आने वाली खांसी की जो परेशानी होती है उससे भी छुटकारा मिल जाता है। हमें एक अच्छे डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी चाहिए। खांसी अगर एक सप्ताह से ज़्यादा है तो हमें एक डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी चाहिए। खुद से इलाज करने की बजाय एक अच्छे डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। हमें गुनगुने पानी में नमक डालकर गरारे भी जरूर करने चाहिए। अगर रात को आपको खांसी ज़्यादा परेशान कर रही है तो हल्के गुनगुने पानी में आप नमक डालकर गरारे कर सकते हैं। इससे खांसी में भी राहत मिलेगी और 2-4 दिन अगर आप डेली इस चीज़ को दोहराते हैं तो आपकी खांसी बिल्कुल ठीक भी हो सकती है। एलर्जी होने से भी खांसी की समस्या हो सकती है। रात को 1 कप हर्बल चाय पीने से खांसी भी नहीं आती है और हमें नींद भी बहुत अच्छी आती है। बदलें सोने का तरीका। रात को सोते समय हमें करवट बदलते रहना चाहिए। एक ही दिशा में लेटे रहने से खांसी आती है। इसके अलावा अपने आसपास साफ सफाई का ध्यान जरूर रखें। दोस्तों, अगर आपको ये जानकारियाँ बहुत अच्छी लग रही हैं तो ऐसे ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें और दूसरे अपने संबंधियों को इसके बारे में शेयर करके सूचित करते रहें। धन्यवाद।